बोलो शंकर भगवान की जय। बोलो दुर्गे माँ की जय। बोलो हनुमान बाबा की जय। बोलो कार्तिक जी की जय। बोलो गणेश भगवान की जय। बोलो रामचंद्र भगवान की जय। बोलो सीता माता की जय। चले निशान बजाए सुर, निज निज पुर सुख पाए। कहत परस्पर राम जसु, प्रेम न हृदय समाय। सियापति रामचंद्र पत। जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, प्रभु से दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल विरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। नगाड़े बजाकर और परम सुख प्राप्त कर अपने अपने लोकों को चले। वे एक दूसरे से श्री राम जी का यश कहते जाते हैं। हृदय में प्रेम समाता नहीं है। सब विध सब ही समद नर नाहु, रहा हृदय भरी भूरी उछाऊ। जहाँ रनवास ता पगुधारे, सहित बहुटियाँ कुंवर निहारे। सब प्रकार से सबका प्रेम पूर्वक भली भांति आदर सत्कार कर लेने पर राजा दशरथ जी के हृदय में पूर्ण उत्साह आनंद भर गया। जहाँ रनवास था वे वहाँ पधारे और बहुओं से में उन्होंने कुमारों को देखा। लिए गोद करी मोद समेता, को कहि सकई भयउ सुख जेता। बधू सप्रेम गोद बैठारी, बार बार ही हरसि दुलारी। राजा ने आनंदित सहित पुत्रों को गोद में ले लिया। उस समय राजा को जितना सुख हुआ उसे कौन कह सकता है। फिर पुत्र वधुओं को प्रेम सहित गोदी में बैठाकर बार बार हृदय में हर्षित होकर उन्होंने उनका दुलार लाड़ चाव किया। देखी समाज मुदित रनवासु, सबके उर आनंद की वासु। कहेउ भूप जिम भयउ विबाहु, सुनि सुनि हरस होत सब काहू। यह समाज समारोह देखकर रनवास प्रसन्न हो गया। सबके हृदय में आनंद ने निवास कर लिया। तब राजा ने जिस तरह विवाह हुआ था वह सब कहा। उसे सुन सुनकर सब किसी को हर्ष होता है। जनक राज गुण शील बढ़ाई, प्रीत रीत संपदा सुहाई। बहुविध धूप भट जेम बरनी, रानी सब प्रमुदित सुन करनी। राजा जनक के गुण, शील, महत्व, प्रीति, रीति और सुहावनी संपत्ति का वर्णन
सूर्य चंद्र की तरह करने लगे। राजा ने भट्ट की तरह बहुत प्रकार से किया। जनक जी की करनी सुनकर सब रानियां बहुत प्रसन्न हुईं। सुते समेत नहाई निप, बोल विप्र गुर ज्ञात। भोजन कीन अनेक विध, घरी पंच गई रात। सियापत रामचंद्र पत, जय शरणम शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, प्रभु से दशरथ अजर बिहारी। दीन दयालु बिरध संभारी, रघुनाथ मम संकट भारी। पुत्रों सहित स्नान करके राजा ने ब्राह्मण, गुरु और कुटुंबियों को बुलाकर अनेक प्रकार के भोजन किए। यह सब करते करते 5 घड़ी रात बीत गई। मंगल गान करई बर भामिन, भय सुख मूल मनोहर जामिन। अंचई पान सब काऊ पाए, इस्क सुगंध भूषित छवि छाए। सुंदर स्त्रियां मंगल गान कर रही हैं। वह रात की सुख की मूल और मनोहारिणी हो गईं। सबने आचमन करने के बाद पान खाए और फूलों की माला, सुगंधित द्रव्य आदि से विभूषित होकर सब शोभा से छा गए। राम ही देखी रजाया सुपाई, निज निज भवन चले सिर नाई। प्रेम प्रमोद विनोद बढ़ाई, समऊ समाज मनोहरताई। श्री रामचंद्र जी को देखकर और आज्ञा पाकर सब सिर नवाकर अपने अपने घर को चले। वहाँ की प्रेम, आनंद, विनोद, महत्व, समय, समाज और मनोहरता को काहि न जाए सकई सत सारद सेसु। वेद बिरंच महेश गणेशु। सो मैं कहो कवन विध बरनी, भूमि नागु सिर धरई की धरनी। सैकड़ों सरस्वती, शेष, वेद, ब्रह्मा, महादेव जी और गणेश जी भी नहीं कह सकते, फिर भला मैं उसे किस प्रकार से बखान कर कहूँ। कहीं केंचुआ भी धरती को सिर पर ले सकता है। नृपुसा विभाते सबहि सन्मानी, कही मृदु बचने बुलाई रानी। बधू लरिकनी पर घर आई, राखे नयन पलक की न नाई। राजा ने सब प्रकार से सम्मान करके
कोमल वचन कहकर रानियों को बुलाया और कहा, बहुएं अभी बच्ची हैं, पराए घर से आई हैं, इनको इस तरह से रखना जैसे नेत्रों को पलकें रखती हैं। जैसे पलकें नेत्रों की सब प्रकार से रक्षा करती हैं और उन्हें सुख पहुंचाती हैं, वैसे ही इनको सुख पहुंचाना। लड़का शमित उनी दिवस, शयन करावहु जाय। अस कह गे विश्राम गृह, राम चरण चितुलाय। सियापत रामचंद्र पत, जय शरणम शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, प्रभु से दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। अब सो कृपा करहु ए भांति, सब तज भजन करें दिन राति। यह सत्य आशीष हमारी, पूर्ण होए मैंने कामना तुम्हारी। लड़के थके हुए नींद के वश हो रहे हैं, इन्हें ले जाकर शयन कराओ। ऐसा कहकर राजा श्री रामचंद्र जी के चरणों में मन लगाकर विश्राम भवन में चले गए। भूप बचन सुने सहज सुहाए, जरित कनक मनि पलंग डसाए। सुभग सुरे वे पाए फैन समाना, कोमल कालिल सुपैती नाना। राजा के स्वभाव से ही सुंदर वचन सुनकर रानियों ने मणियों से जड़े सुवर्ण के पलंग बिछवाए। गद्दों पर गौ के दूध के फैन के समान सुंदर एवं कोमल अनेकों सफ़ेद चादरें बिछाई। उपबरहन बारे बरन न जाही, सृग सुगंध मने मंदिर मोही। रतन दीप सुठे चार चंदोवा, कहत न बनाई जान जेहि जोवा। सुंदर तकियों का वर्णन नहीं किया जा सकता। मणियों के मंदिर में फूलों की मालाएं और सुगंध द्रव्य सजे हैं। सुंदर रत्नों के दीपकों और सुंदर चंदोवे की शोभा कहते नहीं बनती। जिसने उन्हें देखा हो वही जान सकता है। सेज रुचेरे रचे राम उठाए, प्रेम समेत पलंग पौड़ाए। आज्ञा पुने पुने भाइन दीने, निज निज सेज शयन तिन कीने। इस प्रकार सुंदर सैया सजाकर माताओं ने श्री रामचंद्र जी को उठाया और प्रेम सहित पलंग पर पौड़ाया। श्री राम जी ने बार बार भाइयों को आज्ञा दी, तब वे भी अपने अपने सैयाओं पर सो गए। देख श्याम मृदु मंजुल गाता, कहे सप्रेम बचन सब माता।
मार्ग जात भयवन भारी, केहि विद तात तड़का मारी। श्री राम जी के श्यामले सुंदर कोमल अंगों को देखकर सब माताएं प्रेम सहित वचन कह रही हैं, हे तात, मार्ग में जाते हुए तुमने बड़ी भयानक ताड़का राक्षसी को किस प्रकार मारा? घोर निशाचर विकट भट समर गनहि नहीं काऊ, मारे सहित सहाय किम खल मारीच सुभाव सियापत। पत जय शरणम शंकर हरि ओम, जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन मंगल हारी, प्रभु से दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। बड़े भयानक राक्षस जो विकट योद्धा थे और जो बुद्धि में युद्ध में किसी को कुछ नहीं गिनते थे, उन दुष्ट मारीच और सुबाहु को सहायकों सहित तुमने कैसे मारा? मुनि प्रसाद बल तात तुम्हारी, ईस अनेक करवरे टारी। मख रखवारे कर दो भाई, गुर प्रसाद सब विद्या पाई। हे तात, मैं बलैया लेती हूँ। मुनि की कृपा से ही ईश्वर ने तुम्हारी बहुत सी बलाओं को टाल दिया। दोनों भाइयों ने यज्ञ की रखवाली करके गुरुजी के प्रसाद से सब विद्याएं पाई। मुनि तिय तारे लगत पग धूरी, कीरत रही भुवन भरी पूरी। कमठ पीठ तपवे कूटे कठोरा, नप समाज महु से विधन तोरा। चरणों की धूल लगते ही मुनि पत्नी अहिल्या तर गईं। विश्वर में यह कीर्ति पूर्ण रीति से व्याप्त हो गई। कच्छप की पीठ व्रज और पर्वत से भी कठोर शिवजी के धनुष को राजाओं के समाज में तुमने तोड़ दिया। विश्व विजय जसु जानक पाई, आई भवन व्यय सब बाई। सकल अमानसु करम तुम्हारे, केवल कौशिक कृपा सुधारे। विश्व विजय के यश और जानकी को पाया और सब भाइयों को ब्याह कर घर आए। तुम्हारे सभी कर्म अमानुषी हैं, मनुष्य की शक्ति के बाहर हैं, जिन्हें केवल विश्वामित्र जी की कृपा से सुधारा है, संपन्न किया है। आज सुफल जग जन्म हमारा, देख तात विदु बदन तुम्हारा। जो दिन गए तुम ही बिनु देखे,
ते बिरंच जने पारहि लेखे। हे तात, तुम्हारा चंद्रमुख देखकर आज हमारा जगत में जन्म लेना सफल हुआ। तुमको बिना देखे जो दिन बीते हैं उनको ब्राह्मण गिनती में न लावें, हमारी आयु में शामिल ना करें। राम प्रतोषी मातु सब कही विनती वरवेन, सुमिर संब गुरु विप्रपद किए नींद बस नैन। सियापत रामचंद्र पत शरणम शंकर हरि ओम जय जय सिया राम जय जय हनुमान हरि जय। मंगल भवन अमंगल हारी, प्रभु से दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। विनय भरे उत्तम वचन कहकर श्री रामचंद्र जी ने सब माताओं को संतुष्ट किया। फिर शिवजी गुरु और ब्राह्मणों के चरणों का स्मरण कर नेत्रों को नींद के वश में किया, अर्थात वे सोए। नींदउ बदने मोय सुठ लोना, मनऊ साँझ सर सिरु सोना। घर घर करई जागरण नारी, दे परस पर मंगल गारी। नींद में भी उनका अत्यंत सलोना मुखड़ा ऐसे सूह रहा था मानो संध्या के समय का लाल कमल सूह रहा हो। स्त्रियां घर घर जागरण कर रही हैं और आपस में एक दूसरे को मंगलमयी गालियां दे रही हैं। पुरी विराजत राजत रजनी, कहे बिलो कौं सजनी। सुंदर बदो सासुले सोई, फन कह जानो सिर मन और गोई। रानियां कहती हैं, हे सजनी देखो, आज रात्रि को कैसी शोभा है जिससे अयोध्यापुरी विशेष शोभित हो रही है। यूँ कहती हुई सासुएं सुंदर बहुओं को लेकर सो गईं, मानो सर्पों ने अपने सिर की मणियों को हृदय में छिपा लिया है। प्रात प्रात पुनीत काल प्रभु जागे, अरुण चूणे बरे बोलन लागे। बंदे मगधई गुण गान गाए, पुरजन द्वार जुराहन आए। प्रातःकाल पवित्र ब्रह्म मुहूर्त में प्रभु जागे, मुर्गे सुंदर बोलने लगे, भाट और मागधों ने गुणों का गान किया तथा नगर के लोग द्वार पर जोहार करने को आए। बंदी विप्र सुर गुरु पितु माता, पाए आशीष मुदित सब भ्राता। जननी सादर
बदन निहारे, भूपति संग द्वार पगुधारे। ब्राह्मणों, देवताओं, गुरु, पिता और माताओं की वंदना करके आशीर्वाद पाकर सब भाई प्रसन्न हुए। माताओं ने आदर के साथ मुखों को देखा, फिर वे राजा के साथ दरवाजे बाहर पधारे। कीन सोच सब सहज सुच, सरत पुनीत नहाय, प्रात क्रिया कर तात पहे, आए चारों भाई सियापत, रामचंद्र पत जय शरणम शंकर हरि ओम, जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, प्रभु से दशरथ अजर बिहारी, दीन दयाल विरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। स्वभाव से ही पवित्र चारों भाइयों ने जब शौचादि से निवृत्त होकर पवित्र सरयू नदी में स्नान किया और प्रातः क्रिया संध्या वंदनादि के वे पिता के पास आए। नवम पारायण, तीसरा विश्वाम। बोलो शंकर भगवान की जय, बोलो हरि ओम नमो नमः। भूप बिलोक लिए और लाई, बैठे हरसे रजाय सुपाई, देख राम सब सवा जुड़ानी, लोचन लाव अवध अनुमानी। राजा ने देखते ही उन्हें हृदय से लगा लिया। तदंतर वे आज्ञा पाकर हर्षित होकर बैठ गए। श्री रामचंद्र जी के दर्शन कर और नेत्रों के लाभ की बस यही सीमा है, ऐसा अनुमान कर सारी सभा शीतल हो गई। अर्थात सबके तीनों प्रकार के ताप संताप सदा के लिए मिट गए। पुनि वशिष्ठ मुनि कौशिक आए, सुवग आस नहीं मुनि बैठाए, सुतें समेत पूज पद लागे, निरख राम दो गुर अनुरागे। फिर मुनि वशिष्ठ जी और विश्वामित्र आए। राजा ने उनको सुंदर आसनों पर बैठाया और पुत्रों समेत उनकी पूजा करके उनके चरणों लगे। दोनों गुरु श्री राम जी को देखकर प्रेम में मुग्ध हो गए। कहे वशिष्ठ धर्म इतिहासा, सुनहि महिष सहित निवासा, मुनि मनि अगम गादि सुत करनी, मुनि मनि अगमे गादि सुत करनी, मुदित विशिष्ट विपुल वेदवरनी। वशिष्ठ जी धर्म के इतिहास कह रहे हैं और राजा रणवास सहित सुन रहे हैं, जो मुनियों के मन को भी अगम्य है। ऐसा विश्वामित्र जी की करनी को वशिष्ठ जी ने
आनंदित होकर बहुत प्रकार से वर्णन किया। बोले वामदेव सब साची, कीरत कलेत लोक तेहु माची। सुन आनंदो भय सब काहू, राम लखन ओरे अधिक उछाहू। कामदेव जी बोले, ये बात सत्य है। विश्वामित्र जी की सुंदर कीर्ति तीनों लोकों में छाई हुई है। यह सुनकर सब किसी को आनंद हुआ। श्री राम लक्ष्मण के हृदय में अधिक उत्साह आनंद हुआ। मंगल मोद उत्साह नित, जाहि दिवस एहि भांति। उमगी अवध आनंद भर, अधिक अधिक अधिकात। सियापत रामचंद्र पत, जय शरणम शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम, जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु से दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। नित्य ही मंगल आनंद और उत्सव होते हैं। इस तरह आनंद में दिन बीतते जाते हैं। अयोध्या आनंद से भरकर उमड़ पड़ी। आनंद की अधिकता अधिक बढ़ती ही जा रही है। सुदिन सोधि कल कंकन छोरे, मंगल मोद विनोद न थोरे। नित नव सुख सुर देख सिहाही, अवध जन्म जाचहि वेद पाई। अच्छा दिन, शुभ मुहूर्त शोध कर सुंदर कंकण खोले गए। मंगल आनंद और विनोद कुछ कम नहीं हुए, अर्थात बहुत हुए। इस प्रकार नित्य नए सुख को देखकर देवता सिहाते हैं और अयोध्या में जन्म पाने के लिए ब्रह्मा जी से याचना करते हैं। विश्वामित्र चलन नित चहि, राम सप्रेम विनय बस रही। दिन दिन सय गुण भूपति भाऊ, देख सराय मुनि राऊ। विश्वामित्र जी नित्य ही चलना अपने आश्रम जाना चाहते हैं, पर रामचंद्र जी के स्नेह और विनयवश रह जाते हैं। दिनों दिन राजा का सौगुना भाव प्रेम देखकर महामुनिराज विश्वामित्र जी उनकी सराहना करते हैं। मांगत बेदा राव अनुरागे, सुत हैं समेत ठाड़ भय आगे। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुत नारी। अंत में जब विश्वामित्र जी ने विदा मांगी तब राजा प्रेम मग्न हो गए और पुत्रों सहित आगे खड़े हो गए। वे बोले, हे नाथ,
यह सारी संपदा आपकी है। मैं तो स्त्री पुत्रों सहित आपका सेवक हूँ। करब सदा लारे कह पर छोहू, दर्शन देत रहब मुनि मोहू। अस कहराऊ सहित सुत रानी, परेऊ चरण मुख आवो न बानी। हे मुनि, लड़कों पर सदा स्नेह करते रहिएगा और मुझे भी दर्शन देते रहिएगा। ऐसा कहकर पुत्रों और रानियों सहित राजा दशरथ जी ने विश्वामित्र जी के चरणों पर गिर पड़े। प्रेम विहल हो जाने के कारण उनके मुंह से बात नहीं निकलती। दीन आशीष विप्र बहु भांति, चले न प्रीत रीत कहि जाति। राम सप्रेम संग सब भाई, आय सुपाए फिर पहुँचाए। ब्राह्मण विश्वामित्र जी के बहुत प्रकार से आशीर्वाद दिए और वे चल पड़े। प्रीति की रीत कही नहीं जाती। सब भाइयों को साथ लेकर श्री राम जी प्रेम के साथ उन्हें पहुंचाकर और आज्ञा पाकर लौटे। राम रूप भूपति भगत, ब्याऊ उछाऊ आनंद। जात सराहत मन ही मन, मुदित गाधे कुल चंद। सियापत रामचंद्र पत जय शरणम, शंकर हरि ओम जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु से दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। गादी कुल के चंद्रमा विश्वामित्र जी बड़े हर्ष के साथ श्री राम जी के रूप, राजा दशरथ जी की भक्ति, चारों भाइयों विवाह और सबके उत्साह और आनंद को मन ही मन सराहते हुए जाते हैं। वामदेव रघु कुल गुर ज्ञानी, बहुर गाधे सुत कथा बखानी। सुनि मुनि सुजसु मन ही मन राऊ, बरनत आपन पुण्य प्रभाऊ। वामदेव जी और रघुकुल के गुरु ज्ञानी वशिष्ठ जी ने फिर विश्वामित्र जी की कथा बखान कर कही। मुनि का सुंदर यश सुनकर राजा मन ही मन अपने पुण्यों के प्रभाव का बखान करने लगे। बहुरे लोग रजाया सुभयऊ, सुते हैं समेत नृपति गृह गयऊ। जह तह राम ब्याह सब गावा, सुजसु पुनीत लोक तिहु छावा। आज हुई
तब सब लोग आज्ञा हुई, तब सब लोग अपने अपने घरों को लौटे। राजा दशरथ जी भी पुत्रों सहित महल में गए, जहाँ तहाँ सब श्री रामचंद्र जी के विवाह की गाथाएं गा रहे हैं। श्री रामचंद्र जी का पवित्र सुयस तीनों लोकों में छा गया। आए ब्याहे राम घर जबूते, बसाई आनंद अवध सब तबूते। प्रभु विवाह जस भयउ उछाहु, सकहि न बरने गिरा आहे नाहू। जब से श्री रामचंद्र जी विवाह करके घर आए, तब से सब प्रकार का आनंद अयोध्या में आकर बसने लगा। प्रभु के विवाह में जैसा आनंद उत्साह हुआ, उसे सरस्वती और सर्पों के राजा शेष जी भी नहीं कह सकते। कवि कुल जीवन पावन जानी, राम सिय जसु मंगल खानी। तेहि ते में कछु कहाँ बखानी, करण पुनीत हेतु निज बानी। श्री सीताराम जी के यश को, कवि कुल के जीवन को पवित्र करने वाला और मंगलों की खान जानकर, इसमें मैंने अपनी वाणी को पवित्र करने के लिए कुछ थोड़ा बखान कर कहा है। निज गिरा पावनी करन कारण, राम जसु तुलसी कहो, रघुवीर चरित अपार, बारिद पार कवि कोने लहो। उपबीत ब्याहे उछाह मंगल, सुनिज सादर गावही, वैदेहि राम प्रसाद ते, जन सर्वदा सुख पावही। अपनी वाणी को पवित्र करने के लिए तुलसी ने राम का यश कहा है, नहीं तो श्री रघुनाथ जी का चरित्र अपार समुद्र है। जिस कवि ने उसका पार पाया है, जो लोग यज्ञोपवीत और विवाह के मंगल में उत्सव का वर्णन आदर के साथ सुनकर गावेंगे, वे लोग श्री राम जी और श्री राम जी की कृपा से सदा सुख पावेंगे। सिय रघुवीर विवाहु जे, सप्रेम गावई सुनहि, तिनकउ सदा उत्साह, मंगलाय तन राम जसु, सियापति रामचंद्र पत, जय शरणम शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, प्रभु से दशरथ अजर बिहारी, दीन दयाल बिरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। अब सो कृपा करहु एहि भांति, अब तज भजन करें दिन राति। सुन सिय सत्य आशीष हमारी, पूर्ण हुए मन कामना तुम्हारी।
प्रविश नगर की जय सब काजा, हृदय राख कौशलपुर राजा। जय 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 अनंत अविनाशी, करौ कृपा सबके घटवासी। श्री सीता जी और श्री रघुनाथ जी के विवाह प्रसंग को जो लोग प्रेम पूर्वक गाएंगे सुनेंगे, उनके लिए सदा उत्साह आनंद ही उत्साह है, क्योंकि श्री रामचंद्र जी का यज्ञ, यश, मंगल, कीर्ति, ये सभी आनंद का धाम है। मास पारायण 12वां विश्राम। इत श्री रामचरित से सकल कलयुग विध्वंस ने प्रथम है सोपान समाप्त। कलयुग के संपूर्ण पापों को विध्वंस करने वाले श्री रामचरित मानस का यह पहला सोपान समाप्त हुआ, बालकांड समाप्त। बोलो रामचंद्र भगवान की जय, बोलो सीता माता की जय, बोलो शंकर भगवान की जय, बोलो पार्वती माता की जय, बोलो गणेश भगवान की जय, बोलो कार्तिक जी की जय, बोलो हनुमान बाबा की जय। हर हर महादेव शंभू।